हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आशा करता हूँ बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज का टॉपिक है हमारा क्रेडिट कार्ड पे। तो फ्रेंड, हमने एक क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया था, एसबीआई का हमने क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया था, जो हमारे पास आज ब्लू डार्ट ने डिलीवर कर दिया है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रेडिट कार्ड में, एसबीआई के क्रेडिट कार्ड में हमें क्या क्या इसके अंदर मिलता है, इसकी करेंगे हम अनबॉक्सिंग। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, जो इसमें आपको पता लग पाए जब आप क्रेडिट कार्ड एसबीआई का अप्लाई करते हैं तो इसके अंदर आपको क्या क्या मिलता है। मैं मोहन टेक्निकल मोहल्ला यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। एक बार फिर मैं आपके सामने आया एक नई वीडियो, नई टेक्निक के साथ। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बराबर में छोटा सा बेल आइकन दिया गया है उसे भी क्लिक कर दें। जब भी हम कोई टैग या इन्फॉर्मेशन की रिगार्डिंग वीडियो डालते हैं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और सबसे पहले हमारी वीडियो को वॉच कर पाएँ। और फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमने एक न्यू चैनल क्रिएट किया है गेम से रिलेटेड। जिसको भी वीडियो देखने का शौक है, डिस्क्रिप्शन में हमारे न्यू चैनल का लिंक दिया गया है, आप उस पर भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल के साथ ऐसे ही बने रहें। तो आइए देख लेते हैं कि हमारे एसबीआई जो कार्ड हमने बनवाया है इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इसके अंदर मिलता है हमें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बराबर बेल आइकन उस पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फ्रेंड, ये बॉक्स आया है, इसके अंदर पहले हमें इसे ओपन करना होगा। तो देख सकते हैं मैं आपके सामने ही इसे ओपन कर रहा हूँ। अभी तक मैंने भी नहीं खोला इसकी कितनी लिमिट है, क्या क्या है, कुछ भी इसके अंदर क्या क्या मिलता है सारा कुछ देख लेते हैं। पैकिंग बहुत हार्ड दी है फ्रेंड, क्योंकि कोई आपको के कार्ड से कोई फ्रॉड कर ना पाए। तो ये पन्नी है इसकी, इसको हम साइड में रख देते हैं। और इसके पीछे फ्रेंड देख सकते हैं ये हमने अप्लाई किया है, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एसबीआई कार्ड। देख सकते हैं यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ लिखा है एसबीआई कार्ड और यहाँ पे लिखा है बीपीसीएल। इसका जो टाइप है वो है भारतीय पेट्रोल पंप के साथ। जो हम पेट्रोल भरवाते हैं तो आपको इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा। तो फ्रेंड, ये हमारा कार्ड है। इसके देख सकते हैं यहाँ पे इसकी जो है लगी हुई है इसकी सील को हम इसे ओपन करके देखेंगे कि सील में क्या क्या हमें मिलता है। सील तो बहुत जेन्युइन दे रखी है, तो इसकी सील हम इसे छुड़ा लेते हैं एक बार। इसमें फ्रेंड इस प्रकार की सील दी गई है, जैसे कि कोई छुड़ा देता है तो दोबारा सील लगाता है तो साफ पता लग जाएगा ये कार्ड हमारा खोला गया है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, पैकिंग बहुत हार्ड दी गई है इसकी। तो फ्रेंड देखिए कितनी हार्ड पैकिंग है इसकी, मतलब छुटने के बाद दोबारा नहीं लगा पाया है कोई फ्रॉड करता है तो। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड ये मैनुअल है इसका। ये खोलने के बाद आप इसको दोबारा चिपकाना चाहते हैं तो इसके नीचे एक ये छुड़ाया हुआ वो दे रखा है, इसको छुड़ा के आप चिपका के रख सकते हैं। जैसे कि आपको कभी कभार होता है बॉक्स को सेव करके रखना है तो ये स्टिकर दिया जाता है इसके पीछे, इसको छुड़ा के आप दोबारा इसे चिपका सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, उसके बाद हम इसको ओपन करते हैं तो क्या मिलता है। तो फ्रेंड ये बॉक्स है इसका, इसको हम रख देते हैं साइड में। और इसके अलावा फ्रेंड मिलता है, पहले हमें इसके अंदर मिलता है हमारा तो फ्रेंड इसके अंदर देखिए हमारा ये दिखाया जा रहा है, ये हमारा कार्ड है, कार्ड नंबर है, यहाँ पे हमारा एड्रेस है जो मैं आपके सामने शो नहीं कर सकता हूँ। ये सारी चीज़ इसके अंदर मैनुअल दिखाई जा रही है। और इसमें फ्रेंड आपको लिमिट में दिखा देता हूँ। इसमें जो मेरे को लिमिट मिली है 1,74,000, नॉर्मल 1,74,000 की फ्रेंड इसमें मेरे को लिमिट मिली है। मतलब 1,74,000, मतलब 1,74,000 की इसमें मेरे को लिमिट दी गई है। और जो कैश लिमिट है इसके अंदर, जो कैश लिमिट दिखाई जा रही है वो दिखाई जा रही है 50,000, मतलब 52,200 रुपये की जो है कैश लिमिट दिखाई जा रही है। ये सारा कुछ इसके अंदर शो करा गया है। इसके साथ हमें फ्रेंड क्या मिला है वो भी देख लेते हैं पहले। इसके अंदर हमें ये अच्छी खासी बुक मिली है जिस पे लिखा हुआ है ब्लैक कलर का, आप देख सकते हैं इस पर लिखा है एसबीआई। ठीक है फ्रेंड, और 3 टाइप से खुल रही है। उसके बाद फ्रेंड इसके अंदर कुछ पेपर वगैरह दिए गए हैं, वो पेपर हम निकाल लेते हैं क्या क्या पेपर इसके अंदर मिले गए। इसके अंदर बुक दी गई हैं, जो बेनिफिट आपको ये कार्ड किस टाइप का नज़र आता है देख लीजिए। इस टाइप का आपको कार्ड नज़र आएगा जो भी कार्ड होगा। और इसके अंदर सारे मैनुअल इसके अंदर लिखा गया है कैसे कार्ड यूज करना है और कैसे नहीं यूज करना है। बाकी इसके अंदर देखिए
ये PPCL की दे रखी है आपको, जैसे कि स्लिप वगैरह भरवाते हैं तो आपको कितने पॉइंट मिलेंगे, कैसे कैसे आपको मिलना है, इसके अंदर सारा कुछ आपको दे रखा है। BPCL से इसको आपको फ़ायदा होगा, जैसे कि BPCL का इसका टाइप है तो BPCL के साथ इसका ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। और इसके साथ ये लेटर है, लेटर में लिखा हुआ है आपका जो BPCL SBI कार्ड है जो आप नॉर्मली से आप यूज कर सकते हैं आप BPCL के साथ, क्योंकि ये BPCL के साथ इसका ये टाइप दिया गया है फ्रेंड। ठीक है, ये बेनिफिट इसके अंदर दिया गया है फ्रेंड। अब देखते हैं हम, इतना मैनुअल हमने इसके देख लिए हैं, अब देख लेते हैं फ्रेंड इसका कार्ड कैसा है। कार्ड पहले हम कार्ड पे भी नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि हमने सारी चीज़ तो देख ली, मेन चीज़ है कार्ड। जब कार्ड ही नहीं होगा तो हम उसे कैसे यूज करेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं कार्ड हमारा जो दिया जा रहा है, बिल्कुल बैक साइड में हमारा कार्ड दिया जा रहा है। ये देखिए कितना लुकिंग वाई कार्ड है, ये हमारा कार्ड बन के आ चुका है, बहुत अच्छा है। नॉर्मली मेरा जो है वर्किंग 10 डेज के अंदर मेरा ये कार्ड मतलब इशू होके आ गया है। तो फ्रेंड देखते हैं, आपको थोड़ा सा मैं नज़दीक करके आपको दिखा दूंगा ये कार्ड पे ही मेरा नाम लिखा है या नहीं। देख सकते हैं फ्रेंड, इस पे देखिए लिखा हुआ है, आराम से आप ध्यान से देख सकते हैं, मोहन लाल, ये मेरे नाम से ही है। तो फ्रेंड इस टाइप का आपको कार्ड बन के आएगा जो आप आसानी से इसे देख सकते हैं। तो फ्रेंड ये कार्ड है, बिल्कुल अच्छा कार्ड है, आप इसको यूज कर सकते हैं, आपका बहुत बेहतरीन कार्ड है, BPCL का कार्ड है ये। तो कार्ड बहुत प्यारा दे रखा है, लुकिंग वाइज बहुत गुड कार्ड है। नॉर्मली वॉइस भी दे रखा है, जैसे कि हम वॉइस से आप इसको डायरेक्ट आप इसको परचेसिंग करना चाहते हैं तो परचेसिंग कर सकते हैं। इसमें जो दे रखा है देखिए फ्रेंड, वीज़ा कार्ड, वीज़ा प्लेटिनम कार्ड है ये। ठीक है फ्रेंड, ये SBI का कार्ड मैंने बनवाया था, इसकी लिमिट फ्रेंड अच्छी दे दी उन्होंने। अब नॉर्मली इसकी जो लिमिट, मेरे सारे कार्डों की नॉर्मली इतनी ही लिमिट है, किसी की 2 लाख है, किसी की कुछ है। अब इस कार्ड की जो लिमिट फ्रेंड दी गई है वो है 1,74,000 रुपये, मतलब 2 लाख के एयरफेयर में लिमिट दी गई है। तो मुझे अच्छा लगा, कार्ड अच्छा है, अब इसे यूज करेंगे फिर बताएंगे फ्रेंड क्या क्या इसके अंदर बेनिफिट मिलते हैं। अगली वीडियो में फ्रेंड बताऊंगा इस कार्ड का पिन नंबर कैसे जनरेट कर सकते हैं अपने मोबाइल से। ऑटोमेटिक आप पिन नंबर जनरेट कर सकते हैं, कैसे करना होगा स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में, अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को हमारे चैनल के साथ बने रहिए और ऐसी टेक और ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ वीडियो देखते रहिए। मिलते हैं फ्रेंड आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी टेक और ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ। ओके, बाय बाय फ्रेंड।